नमस्कार। कहानी कलश में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज मैं आपके लिए हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण और जरूरी कवि मदन कश्यप जी की कविता लेकर उपस्थित हुआ हूँ। उनकी मैं कुछ कविताएं आपको सुनाऊंगा। बिहार के वैशाली जनपद में 29 मई 1954 को जन्मे मदन कश्यप जी हिंदी कविता के प्रतिनिधि हस्ताक्षर हैं। उनके अब तक 6 कविता संग्रह, लेकिन उदास है पृथ्वी, नीम रोशनी में, कुरुज, दूर तक चुप्पी, अपना ही देश और पंसोखा है इंद्रधनुष प्रकाशित है। इनके अतिरिक्त गद्य एवं आलोचना में भी उनका महत्वपूर्ण योगदान है। आलेखों के 3 संकलन मतभेद, लहूलुहान लोकतंत्र और राष्ट्रवाद का संकट प्रकाशित है। समकालीन जनमत, सहयात्री, समकालीन कविता आदि कई पत्रिकाओं के संपादक मंडल में शामिल रहे हैं। उन्हें कविता के लिए कई प्रतिष्ठित पुरस्कार मिले हैं, जिनमें प्रमुख है नागार्जुन पुरस्कार, केदार सम्मान और शमशेर सम्मान एवं बनारसी प्रसाद भोजपुरी सम्मान उल्लेखनीय है। मदन कश्यप जी जितने प्रेम के कवि हैं, उतने ही प्रकृति, जीवन, राग और संघर्ष के भी कवि हैं। जी, संघर्ष के भी कवि हैं। इनकी कविताओं का फलक बहुत बड़ा है। इनमें सभ्यता, इतिहास, संस्कृति और लोक जीवन का राग विराग और स्वप्न समाहित है। जी, लोक जीवन इनमें पूरी तरह से समाहित है। इनकी कविता जो मैं एक सुनाने जा रहा हूँ, माँ का गीत। जी, माँ का गीत, ये मेरे हाथ में नीम रोशनी में संग्रह है। जी, नीम रोशनी में संग्रह है और इसमें सबसे पहले माँ का गीत मैं सुनाने जा रहा हूँ। बहुत ही अच्छी कविता है और इस कविता के बारे में बताऊं, इसमें लोक जीवन और स्मृति का इन्होंने बहुत ही महीन बारीकी से और बहुत ही अच्छे से उसका प्रयोग किया है, उपयोग किया है। सुनिए। माँ के गीत। और क्या था माँ के पास, और क्या था माँ के पास, बस एक सांवला चेहरा, उम्मीदों को दुलार से पालने वाली बड़ी बड़ी आंखें, उम्मीदों को दुलार से पालने वाली बड़ी बड़ी आंखें और ढेर सारे गीत। व्यथा की चट्टान से फूट पड़ता था, व्यथा की चट्टान से फूट पड़ता था हंसी का झरना, जब मेरा नन्हा सिर होता था उसकी गोद में। व्यथा की चट्टान से फूट पड़ता था हंसी का झरना, जब मेरा नन्हा सिर होता था उसकी गोद में। महल नहीं था माँ के पास, पर गीत थे, कोठे अटारियों के गीत थे। सोने की थाली के 56 व्यंजनों के, रेशमी परिधानों के गीतों में रूठ कर चला आता था मैं नदी के पार। गीतों में रूठ कर मैं चला आता था नदी के पार। फिर चांदी की नाव लेकर मनाने आते थे पिताजी, फिर चांदी का नाव लेकर मनाने आते थे पिताजी। सोने का मुकुट होता था मेरे सिर पर, चंदन की पाटी पर लिखता था मैं मोती से अक्षर। कभी नहीं होते थे मेरे नंगे पाँव गीतों में, कभी नहीं होते थे मेरे नंगे पाँव गीतों में। गीतों में होती थी मेरी एक पृथ्वी पूरी की पूरी, मेरा बिल्कुल अपना एक तारामंडल होता था, मेरा बिल्कुल अपना एक तारामंडल होता था। लाखों सितारे जगमगा रही होती थी मेरी आकाश गंगा में। मेरा एक सागर होता था जिसकी असंख्य लहरें सुर में सुर मिलाकर गा रही होती थी।
मेरे सभी किलों के द्वार खुले होते थे। मेरे सभी किलों के द्वार खुले होते थे। मेरे सारे मंदिरों की घंटियां बज रही होती थीं। गीतों में नहीं कांपते थे मेरे पांव किसी को देखकर। गीतों में नहीं कांपते थे मेरे पांव किसी को देखकर। राक्षस को मारकर राजकुमारी से ब्याह कर लेता था मैं। ले आता था ढेर सारा धन रंगून से। जीवन में चाहे हर बार जीतता हो, जीवन में चाहे हर बार जीतता हो, अत्याचारी कभी नहीं जीत पाता था गीतों में। अत्याचारी कभी नहीं जीत पाता था गीतों में। तीज त्योहार से जत्सार तक के असंख्य गीत, पसीने की गंध और पीसते आटे की खुशबू से सने गीत, माँ की आंखों में गीतों का महासमुद्र था जैसे। माँ की आंखों में गीतों का महासमुद्र था जैसे। दुख को भी गा लेती थी माँ। माँ माँ दुख को भी गा लेती थी। अनुष्ठानों की चोबों पर शामियाने की तरह तना था उसका जीवन। एक एक अनुष्ठान के लिए कई कई गीत, एक एक अनुष्ठान के लिए कई कई गीत, और कई कई अनुष्ठानों के लिए एक ही गीत, कई कई अनुष्ठानों के लिए एक ही गीत। गीतों के अद्भुत समुच्चय में, गीतों के अद्भुत समुच्चय थे माँ के पास। गीतों के अद्भुत समुच्चय थे माँ के पास। माँ का दिल होता ही है बड़ा। माँ दुखों को अपने सीने में सहेज लेती है और बदले में अपने बच्चों को, सभी को, अगजग को खुशियाँ देती है। माँ होती ही है ऐसी। अगली कविता है, तुम्हारा हाथ थामे थामे। तुम्हारा हाथ थामे थामे पार कर लूंगा तमाम सारे दुर्गम रास्ते। जंगल की छाती पर उगती चली आएंगी पगडंडियाँ, कटीली झाड़ियाँ नरम दूब की तरह तलवे सहलाएंगी। कटीली झाड़ियाँ नरम दूब की तरह तलवे सहलाएंगी। अंधेरे को चीरती चली जाएगी तुम्हारी हंसी। पर्वत के शिखर से शिखर पर लगाऊंगा छलांग। पर्वत के शिखर से शिखर पर लगाऊंगा छलांग। तुम्हारा हाथ थामे थामे, तुम्हारा हाथ थामे थामे सागर की लहरों पर स्केटिंग करूंगा। सागर की लहरों पर स्केटिंग करूंगा। डॉल्फिन के मुंह से छूटे फव्वारे के साथ ऊंचे उछल जाऊंगा। इतना तेज भागूंगा कि पीछा करते नसें फट जाएंगी कार्ल लुईस के। पीछा करते हुए नसें फट जाएंगी कार्ल लुईस की। महानाग थोड़ा सा झुका देगा फन। महानाग थोड़ा सा झुका देगा फन, और उस पर पांव रखकर फांद जाऊंगा क्षीर समुद्र। और उस पर पांव रखकर फांद जाऊंगा क्षीर समुद्र। महाबराह का दांत पकड़कर झूल जाऊंगा अंतरिक्ष में। महाबराह का दांत पकड़कर झूल जाऊंगा अंतरिक्ष में। तुम्हारा हाथ थामे थामे, तुम्हारा हाथ थामे थामे दौड़ूंगा तो छोटी पड़ जाएगी पृथ्वी। दौड़ूंगा तो छोटी पड़ जाएगी पृथ्वी। उड़ूंगा तो कम पड़ेगा आसमान। उड़ूंगा तो कम पड़ेगा आसमान। डुबकी लगाऊंगा प्रति पदार्थों के कृष्ण विवर में। डुबकी लगाऊंगा प्रति पदार्थों के कृष्ण विवर में, और एकदम साबुत बच निकल आऊंगा। एकदम साबुत बच निकल आऊंगा। तुम्हारा हाथ थामे थामे, तुम्हारा हाथ थामे थामे साबुत बच निकल आऊंगा। सातों नदियों का जल तुम्हारी आंखों में। सातों नदियों का जल तुम्हारी आंखों में। सातों सुरों का सारांश तुम्हारे स्वर में। सातों छंदों में तुम्हारा अक्स। सातों छंदों में तुम्हारा अक्स मैं पार कर लूंगा।
सात समुद्र, सातों द्वीप, सातों लोक, सातों आसमान तुम्हारा हाथ थामे थामे पार कर लूँगा। मैं पार कर लूँगा सातों द्वीप, सात समुद्र, सातों लोक, सातों आसमान तुम्हारा हाथ थामे थामे। है ना अद्भुत सी कविता, बहुत सुंदर कविता। जितने मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मदन जी जितने प्रेम के कवि हैं, उम्दा कवि हैं, संघर्ष के तो हैं ही, प्रेम के भी कवि हैं। लोक जीवन को उन्होंने अपनी कविता में इतने बारीकी से पिरोया है कि जैसे दूध और जल को आप अलग नहीं कर सकते। उसी तरह से कुछ कविताएं उनकी ऐसी महत्वपूर्ण कविताएं उनकी कुछ ऐसी हैं जिस पे आप उन लोक जीवन की धड़कन है उसमें, उन कविताओं में। एक मैं आपको और कविता सुनाने जा रहा हूं और उस कविता का शीर्षक है बचे हुए शब्द। जी, बचे हुए शब्द। देखिएगा इस कविता की विशेषता यही है, गहरी से गहरी बात को मदन जी बिल्कुल सरल शब्दों में कह जाते हैं। बचे हुए शब्द, जितने शब्द आ पाते हैं कविता में उससे कहीं ज़्यादा छूट जाते हैं। जितने शब्द आ पाते हैं कविता में उससे कहीं ज़्यादा छूट जाते हैं। बचे हुए शब्द छप छप करते रहते हैं मेरी आत्मा के निकट बह रहे पंसोते में। मेरी आत्मा के निकट बह रहे पंसोते में बचे हुए शब्द थल को, जल को, हवा को, अगिन को, आकाश को लगातार करते रहते हैं उद्वेलित। बचे हुए शब्द, बचे हुए शब्द थल को, जल को, हवा को, अगिन को, आकाश को लगातार करते रहते हैं उद्वेलित। मैं इन्हें फांसने की कोशिश करता हूँ, मैं इन्हें फांसने की कोशिश करता हूँ तो मुस्कुरा कर कहते हैं तिकड़म से नहीं लिखी जाती कविता। मैं इन्हें फांसने की कोशिश करता हूँ तो मुस्कुरा कर कहते हैं तिकड़म से नहीं लिखी जाती कविता। और मुझ पर छींटे उछाल कर चले जाते हैं दूर गहरे जल में। मैं जानता हूँ इन बचे हुए शब्दों में ही बची रहेगी कविता, इन बचे हुए शब्दों में ही बची रहेगी कविता। कितनी बड़ी बात, कितने सरल शब्दों में, कम शब्दों में उन्होंने अभिव्यक्त की है। सचमुच में कविता जो है आप उसे फंसाने की कोशिश नहीं कर सकते। तिकड़म से कविता नहीं लिखी जा सकती। आप शब्दों को जोड़कर कविता नहीं लिख सकते। है ना अच्छी कविता। मैं इसी तरह से आपके लिए उनकी और कविताएं लेकर आऊँगा। मेरे प्रिय कवि हैं। तो आज मैं इतना ही आपके लिए आपसे मैं इतना ही कहकर विदा चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। ये कविता